इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ट्रिक दूंगा जिससे कि आप अपने घर पर खराब हॉर्न को ठीक कर सकते हैं। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें और वीडियो के एंड तक बने रहें। ये हॉर्न हमारा रूट्स कंपनी का गाइस, इसको आज हम सर्विस करने वाले हैं। इस हॉर्न में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है, तो फटाफट इस हॉर्न को खोल लेते हैं हम और वीडियो को आप स्किप ना करें, ध्यान से देखें। तो गाइस हमने इस हॉर्न को खोला और इसके अंदर आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा जंग लगा हुआ है, बिल्कुल बेकार हो चुका है ये हॉर्न। तो इस हॉर्न को अभी हम ठीक करने वाले हैं। ये देखो बिल्कुल जंग लग चुका है। तो गाइस इसके ट्रांसफार्मर के अंदर भी जंग लगा हुआ है, इसके साइडों में भी जंग लगा हुआ है। इनको साफ करेंगे, बिल्कुल क्लीन कर देंगे हम इसको। और ये देख सकते हैं इसके साइडों में भी डस्ट है और इसको भी बिल्कुल क्लीन करेंगे, इस जंगों को हटाएंगे। ये जंग को बिल्कुल साफ कर देंगे कि बिल्कुल आवाज़ मस्त है। तो इसको फटाफट साफ करने की तैयारी करते हैं। तो गाइस हम रेगमाल और पेट्रोल की सहायता से इस जंग को हम साफ करेंगे। आप भी अपने घर पर ऐसे ही साफ कर लें। तो इसको फटाफट साफ कर लेते हैं। इसको इस प्रकार से साफ कर ले अपने घर पे भी। देख सकते हो कैसे कर रहा हूँ मैं। तो गाइस हमने इसको साफ कर लिया बिल्कुल बढ़िया तरीके से और ये बिल्कुल क्लीन हो चुका है और इस पे बिल्कुल भी जंग नहीं है। तो आप गाइस देख सकते हैं इस ट्रांसफार्मर के ऊपर बिल्कुल भी जंग नहीं है और बिल्कुल साफ हो चुका है ये। तो फटाफट इस हॉर्न को फिट करते हैं। इससे पहले हम इस पे पहले इनाबॉन्ड लगा लेंगे कि बिल्कुल भी लीक ना हो साउंड, फटाफटा सा आवाज़ ना आए। तो इस पर हमने इनाबॉन्ड लगा लिया बिल्कुल बारीक से और इसको हम फिट करेंगे। तो हम ये इनाबॉन्ड यूज कर रहे हैं 666 नंबर। आप भी इस पे लगा सकते हैं, कोई सा भी इनाबॉन्ड लगा सकते हैं। इस हॉर्न के कवर को बिल्कुल सेंटर में रखकर फिट करें। फिट करने के बाद आप इसको नट को हल्के हाथ से टाइट कर दें, बिल्कुल प्यार प्यार से। तो गाइस हमारा ये रूट्स का हॉर्न हो गया सर्विस होकर रेडी। तो इसका आवाज़ चेक कर लेते हैं कैसा आवाज़ इसका। तो गाइस हमारा हॉर्न हो गया ठीक और इसका आवाज़ बिल्कुल बेकार हो चुका है। तो हम यहाँ से एडजस्टमेंट कर देंगे इसके आवाज़ का। तो गाइस आप भी हॉर्न के आवाज़ का एडजस्टमेंट यहाँ से कर सकते हैं।